लेकिन ये पाप का बाप कौन है? कोई एक साधु का कोई लड़का था, उसने ऐसी कोई सी पढ़ाई नहीं करी छोड़ी थी कि उसने वो वेद पढ़ा नहीं हो। तो साधु का लड़का आया, पिताजी आप मुझसे जौन सा ज्ञान पूछोगे उस ज्ञान का उत्तर मैं दे दूंगा। तो कि बेटा सत्य कह रहा है? कि हाँ सत्य कह रहा हूँ। कि मुझे ये बता, दुनिया में बाप तो सबके बाप बहुत है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनके माँ बाप नहीं, ये पाप का बाप कौन है? तो उसने कहा जब तक इस पाप के बाप को मैं खोज के ना आऊं तब तक मैं वापिस नहीं आऊंगा। तो वो पाप के बाप को जब ढूंढने के लिए निकला, अपनी लुटिया पुंजिया लेकर चल दिया भैया उसने काशी, कि मैं जब तक वापस नहीं आऊंगा जब तक इस पाप के बाप को ना ढूंढूं। तो उसने कहा ठीक है। तो जाता रहा, रास्ते में जब उसे कस के प्यास लगी तो कहे, हे प्रभु कहीं से यदि मेरी एक लोटा जल की व्यवस्था हो जाए तो तेरे से बड़ा उद्धार किसी का नहीं होगा। तो उसने कहा कि एक काम करिए। अब जाता रहा, रास्ते में दो घर पड़े। तो उसने सोचा यार साधु जी के लड़के ने इस घर पानी पीऊं कि आगे वाले घर पे जाके पीऊं। तो उसने कहा आगे वाले घर की कुंडी खटखटाई। आगे वाले घर की जब कुंडी खटखटाई तो उसमें से एक सुंदर की नारी हिटी और एक धन्य है नारी, यदि आपने मुझे एक लोटा यदि अमृत जल पिला दिया तो आज तो बड़ा उद्धार किसी का नहीं होगा। अरे कि साधु जी आइए, आज तक कोई साधु के मेरे यहाँ भोजन भी नहीं हुआ, ना पानी ग्रहण हुआ। साधु जी आपको जो चाहिए वो मिलेगा। तो साधु के लड़के ने देखा कि बढ़िया आंगन में तुलसी का पेड़ लगा हुआ है, लिपा पोता हुआ पड़ा हो ना हो, किसी सज्जन व्यक्ति का घर है जिससे यहाँ पे मैं पानी ग्रहण कर सकता हूँ। तो साधु के बालक चले तो उसने उस नारी के यहाँ पानी पी लिया। तो वह नारी के यहाँ जब पानी पिया तो उसने पूछा कि नारी तू मुझे ये बता कि तू किस जात की है? कि साधु जी आपने मुझसे पानी मांगा, मैंने आपको पानी दे दिया, अब आप जाति पाति पे आ रहे हो। तो कह नहीं नारी थोड़ा सा आदि बता दे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो उसने कहा मैं जात की एक वेश्या। अरे कि यहाँ तो साला उल्टा पाप मुझसे हुआ है, मैं तो आया था पाप के बाप को खोजने के लिए, लेकिन यहाँ तो उल्टा पाप मुझसे हो गया। मैंने तो ये देखा था कि बढ़िया आंगन में तुलसी का पेड़ लगा हुआ है, लिपा पुता हुआ पड़ा हो ना हो, किसी सज्जन व्यक्ति का घर है, तो मैं यहाँ पे पानी ग्रहण कर लूँ। अब साधु जी एक पाप तो हो ही गया, गंगा जी में डुबकी एक लगा ले।